गुड मॉर्निंग दोस्त। तो आपके लिए आया है बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि दर्राओं से बहुत से फ्रेंड्स डिमांड कर रहे थे। वो बहुत सारे एग्जाम्स में ये पूछा भी जाता है ये दर्रा चैप्टर। पर बहुत से फ्रेंड्स ऐसे होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर हम क्या पढ़ें, किस तरह से लर्न करें इसको। तो मैं आज आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा और ऐसी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दूंगा जिसको आप भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो आप आज आपके लिए चैलेंज है कि आप भूल कर दिखाएं जो मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो चलते हैं अपने वीडियो पे। तो जैसे कि हमने पहला आपको लिखा है कि बुर्जिला दर्रा, ठीक है। बुर्जिला दर्रा दर्रा है। तो आपको जैसे कि आपको पता होगा कि एक पहले कोई जिला होता था। कहाँ जिला? एक ऐसा जिला होता था जहाँ पे कभी दर्राएं पड़ जाया करती थी, ठीक है। एक ऐसा जिला था वहाँ पे दर्रा पड़ जाया करती थी। किस वजह से दर्रा पड़ जाता? क्योंकि वहाँ पे लोग पत्थरबाजी बहुत करते थे, ठीक है। क्या करते थे? पत्थरबाजी करते थे, जो वहाँ पर दर्राएं पड़ जाती थी, ठीक है। तो बुर्जिला से आप समझ में आए, जैसे जिला है तो ऐसा सोच लेना कि एक ऐसा जिला है जहाँ पे दर्राएं पड़ जाती हैं, मतलब वहाँ पत्थरबाजी होती है। तो मतलब आंख बंद करके पता लगा सकते हैं कि ये दर्रा कहाँ पे है, जम्मू कश्मीर में। किसकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको दे देते हैं। जो बुर्जिला दर्रा है ये कश्मीरी घाटी को लद्दाख के देवसाई मैदानों से जोड़ता है, ठीक है। कहाँ से? देवसाई मैदानों से जोड़ता है, ठीक है। श्रीनगर से गिलगित की जोड़ती है। और एक और भी अलग फैक्ट है कि ऐसा होता है कि सब सर्दी होती है तो ये जो बुर्जिला दर्रा है ये बर्फ़ से ढक जाता है, ठीक है। तो उससे शीत ऋतु जब आती है तो व्यापार इसमें यहाँ पे रोक दिया जाता है, ठीक है। काराकोरम, ठीक है। काराकोरम, काराकोरम को कैसे याद करेंगे? काराकोरम, काराकोरम में क्या होता है? एक काला आदमी होता है, ठीक है। वो रम पी लेता है, ठीक है। अब यार ये बताओ, भारत में एक ऐसी जगह थी अभी जम्मू कश्मीर, वहीं पे तो ये सब दंगे होते थे। दंगे करने वाले पत्थर फेंकते थे, क्या होते थे? रम पी लेते थे। तभी तो पत्थर फेंक पाएंगे, तभी तो उनके अंदर इतनी हिम्मत आएगी, ठीक है। तभी इतनी हिम्मत आएगी। तो ये याद रखना कि काराकोरम भी कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। ये लद्दाख क्षेत्र में स्थित काराकोरम दर्रा भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन ये बन रहा है कि सबसे ऊंचा जो दर्रा हो जाएगा वो आपका काराकोरम हो जाएगा भारत में, ठीक। यहाँ से चीन को जाने की एक रास्ता भी बनाई गई है, ठीक है। अब पत्थर फेंकने से ही आपका तीसरा दर्रा रिलेटेड है। भाई आप पत्थर फेंकेंगे तो लगेगी किसको? जनता को, वहाँ की लगेगी। वहाँ की जनता को लगेगी तो वहाँ की जनता को क्या होगा? पीर होगा। पीर मतलब दर्द होगा, तो दर्द होगा मतलब ये भी जम्मू कश्मीर में पाया जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले। जो जिला दर्रा, ठीक है। जो जिला दर्रा, देखिए अभी हमने आपको क्या पढ़ाया था? बुर्जिला दर्रा, ठीक है। अब जो जिला दर्रा मतलब जिला, जिला मतलब बात तो वही है ना भाई। जहाँ जिले में दर्राएँ आ जाएं वो कहाँ से रिलेटेड हो जाएगा? आपका जम्मू कश्मीर से रिलेटेड हो जाएगा फ्रेंड। कहाँ से रिलेटेड हो जाएगा? जम्मू कश्मीर से, ठीक है। बनिहाल, तो भाई अब एक चीज़ बताइए, जनता पत्थर मार रही थी, ठीक है। कारे लोग रम पी के पत्थर भी मार रहे थे, उस जिला में आ गई दर्रा। अब क्या हुआ? जिसको पत्थर मार रहे थे वो कुछ पहने नहीं थे, तो उन्होंने सोचा कि बनियान पहन लेते हैं तो भाई हमको पत्थर लगेगा नहीं, थोड़ा कम लगेगा। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने क्या पहना? बनिहाल दर्रा। बनिहाल दर्रा इसी से बन जाता है कि बनियान पहन ली, तो बनियान दर्रे से जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग जोड़ गुजरता है, ठीक। जवाहर सुरंग इसी में स्थित है। कौन सी सुरंग? जो जवाहर सुरंग है। क्वेश्चन बनता है कभी कभार कि जो जवाहर सुरंग है वो कौन से दर्रा पे बनी हुई है? तो आप कह सकते हैं जवाहर है। जवाहरलाल नेहरू जो थे बहुत अच्छे, पहनने में उनका बहुत मतलब रिहायशीपन झलकता था, तो बहुत महंगी महंगी बनियान पहनते थे, ठीक। तभी उनके जो हाल थे वो बहुत अच्छे थे, ठीक। अब आते हैं जम्मू कश्मीर में। एक जमूरे, जमूरे से ये क्या हुआ? आप ये सोचोगे ये क्या है? भाई ये सारी दर्राएँ हैं, ये आपकी जम्मू कश्मीर की हैं, ये मैं बताना चाहता हूँ। जो ये जितनी दर्राएँ थी ये सारी जम्मू कश्मीर थी। तो इसका कोई मतलब नहीं होता है, मैंने स्लाइड पे इसलिए रख दिया कि आपको पता चले जो जितनी पीछे की दर्राएँ हुई सारी जम्मू कश्मीर की थी, ठीक। अब बढ़ते हैं सिक्किम की। तो देखिए ये आ गया आपका सिक्किम। तो भाई आपके पास एक सिक्का था, ठीक। आपने क्या किया? आपने अपने घर पे एक तिजोरी में गए। यहाँ पे एक तिजोरी है, तिजोरी है, ये एक आपकी तिजोरी है, देखिए ये तिजोरी है। आपने तिजोरी खोली और इसमें बहुत सारे सिक्के डले थे। आपने सिक्के उठाए और भाग गए, ठीक। सिक्के डले, उठा के भाग गए। किसी किराए के मकान पे रह रहे थे, आप सब स्टूडेंट हैं, कहीं ना कहीं किराए पे रह रहे होंगे, तो उठा के भाग गए। मकान मालिक ने शिकायत की पुलिस में, तो पुलिस ने कहा कि अब मैं तो उसे पकड़ूंगा। तो उसने आपको पकड़ लिया। पकड़ लिया, आपने क्या चुराए थे? सिक्के चुराए थे। अब भाई जब पकड़ लिया तो आपको कहाँ डाल दिया? आपको जेल में डाल दिया। कहाँ डाल दिया? जेल में डाल दिया। तो कहाँ उससे क्या बन गया? जेलेपला, ठीक।
जेलेपला। और आपका नाम समझ लिए क्या हुआ, आपने थैले में डाल लिए थे भाई, सिक्के तो आपने थैले में डाल लिए थे ना, जो आप सिक्के चुरा के गए थे उस कहाँ डाल लिए थे, थैले में। तो इसीलिए आपने थैले में डाल लिए थे सिक्के, उसी की चोरी में आपको कहाँ जाना पड़ा, जेल में जाना पड़ा। ठीक है, अब पढ़ते हैं आप अरुणाचल प्रदेश की। ठीक, अरुणाचल प्रदेश की। तो अरुणाचल प्रदेश एक अरुण नाम का एक लड़का था। ठीक, अरुणाचल प्रदेश में अरुण नाम का लड़का था। वो क्या हुआ था, उसने क्या किया, एक डिला फेंका। ठीक है, कहाँ डिला, किसको मारा, दीपू को। अरुण ने एक डिला फेंका। डिला समझते हैं, डिला, डिला मतलब बॉम्ब आप सोच सकते हैं, या डिला समझ सकते हैं। या तो उसने बॉम्ब फेंका, अरुण ने बॉम्ब फेंका। भाई अरुण क्या है, अरुण माने सूर अपना। सूर ने क्या किया, सूर ने गर्म तो होते ही उसने बॉम्ब फेंका। बॉम्ब किसको मारा, दीपू के मारा। ठीक है, दीपू को मारा तो उसका क्या हो गया, उसका दाब बढ़ गया है। क्या बढ़ गया है, उसका ब्लड प्रेशर बढ़ गया है, मतलब दाब बढ़ गया है। क्या बढ़ गया है, दाब बढ़ गया है। दाब बढ़ गया है तो उससे आप क्या समझ रहे हैं कि एक अरुण नाम का लड़का था, उसने बॉम्ब मारा, बॉम्ब डिला, किसको मारा, दीपू को मारा। दीपू को मारा तो उसका क्या बढ़ गया, दाब बढ़ गया। तो इससे आप क्या समझेंगे कि अरुणाचल प्रदेश में 3 दर्राएँ हैं। ठीक है, तो दीपू दर्रा का याद रखें कि भारत को म्यांमार से जोड़ने वाला दीपू दर्रा ही है। ठीक है, तो आपका आज आपका एक्स्ट्रा नॉलेज मैं आपके लिए बताता हूँ, जो आपका एक्स्ट्रा नॉलेज है, जो आपको दर्राओं के बारे में शायद नहीं पता होगा। तो ये एक्स्ट्रा नॉलेज आपके लिए ये है कि आपको एक तुजू दर्रा पूछ दिया जाता है कि तुजू दर्रा कहाँ पर है। तो मित्र, तुजू दर्रा जो है वो मणिपुर में है। कहाँ है, तुजू दर्रा कहाँ है, मणिपुर में है। तुजू, भाई क्या हुआ, आप कभी जू गए हो, चिड़ियाघर, आप जू में गए, वहाँ आपको सांप देखने को मिलते हैं। हाँ, तो आपने एक बार सांप देखा तो आपने सोचा कि मैं देखूं कौन सा ऐसा सांप है, पापा पापा मुझे ये बताइए कि ऐसा कौन सा सांप है जो मणि लेता है इसमें। ठीक है, तो ये आपको तुजू दर्रा मतलब तू जब जू में गया था तो आपने मणि वाला सांप देखने को पूछा था। ठीक, तो ये मणिपुर में हो गया। अब आता है गोरान घाट दर्रा। गोरान घाट दर्रा, ठीक है, ये जो गोरान घाट दर्रा है ये बेटा ये राजस्थान की अरावली पर्वत श्रेणी में स्थित है। कहाँ पर है, अरावली पर्वत श्रेणी। मतलब क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ अरावली श्रेणी स्थित है, तो आप राजस्थान कह सकते हैं वहाँ पे। ठीक है बेटा, तो ये गोरान घाट दर्रा है। ठीक, अगला दर्रा आता है आपका खैबर दर्रा। बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट, हो सकता है कि पेपरों में जल्दी पूछ दिया जाए। खैबर दर्रा क्या होता है भाई, खैबर देखो मेरी, आप खबर कौन लेता रहता है भाई, जो डरता रहता है। खैबर क्या होता है, और सबकी भारत के पास पाकिस्तान की खबर हमेशा ही रहती है भाई। पाकिस्तान और अफगानिस्तान इन दोनों के बीच में एक दर्रा है, खैबर दर्रा। ठीक, क्या है, खैबर दर्रा। तो भाई ये ऐसा दर्रा है जहाँ से आर भी होके आए होते, जो आर भारत में आए थे वो खैबर दर्रे से ही होकर आए थे। आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा फ्रेंड। आप अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और फ्रेंड ज़्यादा से ज़्यादा में शेयर कीजिए। मैं अगला वीडियो भी ऐसे ही अच्छे से अच्छे जीके की ट्रिक्स लाता रहूँगा आपके साथ। तो शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। जय भारत, खुश रहिएगा।